दोस्तों ये लड़का एक नकली कटर को लिए होता है, जिसके बाद यह लड़का नकली कटर के ऊपर फॉइल पेपर को लपेटने लगता है, जिससे वो नकली कटर एक असली कटर में बदल जाए। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले माँ के लिए तो हर कोई लड़का वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करता है, लेकिन आज मैं देखना चाहता हूँ कि हमारे प्यारे पापा के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा। फाइनली दोस्तों लड़का अपने हाथ में कटर मान लेता है, जिसे देखने के बाद लड़की तो बहुत ही ज्यादा डर जाती है।